हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग। तो आज दोस्तों आपको दिखाएंगे कि हमने अपनी बाइक का जो टायर है वो कैसे चेंज करा है। और जो हमने टायर नया लिया है वो हमने मंगवाया है ऑनलाइन अमेज़ोन से। तो आपको दिखाएंगे कि उसकी क्वालिटी कैसी है और वो कैसा रहेगा, क्योंकि हमारा नया ट्रिप जो है वो शुरू हो रहा है। और ये बाइक के साथ वाला टायर है, ये C8 का टायर था और इसकी क्वालिटी भी बढ़िया थी, लेकिन ये 12,000 किलोमीटर ही चला है सिर्फ। और इसके अंदर ट्यूब भी जो है वो C8 का साथ वाला ही था, कंपनी फिटेड। तो इसको हम रिप्लेस करेंगे अपने नए टायर से, जो कि अपोलो का है। तो आपको दिखाते हैं वो टायर भी। ये रहा टायर जो हमने मंगवाया था ऑनलाइन अपोलो का। तो ये हमें मिला है, इसका प्राइस आपको दिखा देते हैं। ये 3399 में मिला है मुझे, और कुछ दिन पहले इसका प्राइस जो था वो 2700 था। और जब हमें इसकी ज़रूरत पड़ी तो ये 600-700 रुपया और महंगा हो गया। तो इसका प्राइस जो है वो अप डाउन होता रहता है। तो आपको दिखा देते हैं टायर चेंज करने का प्रोसीजर। और आपको अगर टायर चेंज कराना है किसी प्रोफेशनल बंदे से ही करवाएं, ताकि इसका जो डिस्क पैड है वो भी हिल जाता है कई बार। तो ये अपनी बाइक का टायर है जो वो निकल चुका है। इसमें बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, ये थोड़ा हैवी रहता है। तो एक साइड से उठानी भी पड़ेगी बाइक, तभी ये निकलेगा बाहर। ये जो टायर है हमारा पुराना वाला, ये पंचर भी हो चुका था। आपको दिखाते हैं इसका ट्यूब जो पंचर हुआ है। तो पंचर भी काफ़ी बड़ा था, एक बहुत बड़ा किल लगा था इसमें। ट्यूब बाकी नया ही है, ये रहा पंचर। तो पंचर भी ठीक करवाएंगे और ये बाइक में हम वापस नहीं लगवाएंगे, उसके साथ ट्यूब अलग से मिला है टायर के साथ। तो ये बाइक ये जो ट्यूब है अपना वो स्पेयर रहेगा अपने साथ, क्योंकि जो लॉन्ग ट्रिप पे है वो पंचर होने का जो चांसेस बड़ा रहता है। तो फाइनली दोस्तों हमारा टायर जो है वो
फिट हो गया है अलॉय में। और अब इसको लगाएंगे अपनी बाइक में। पहले हवा शवा भर लेते हैं, देखते हैं कहीं लीकेज तो नहीं हो रहा कहीं से, और फिर हम इसको अपनी बाइक में फ़िट करेंगे। और फिट करने का भी थोड़ा मुश्किल रहेगा क्योंकि ये अंकल जो हैं वो अकेले हैं, तो हम इनका हेल्प करेंगे अपनी बाइक को फिर से फिक्स करने में। तो हवा जो है इसमें भर ली है, तो एकदम बढ़िया है। ये टायर दिख रहा भी अच्छा है और ये ऑफ रोडिंग के लिए भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो क्वालिटी अच्छा लग रहा है, बाकी इसको यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा कि ये कितना किलोमीटर चलता है। तो ये रहा दोस्तों, हमारा टायर जो है वो फिक्स हो गया है, नए के साथ रिप्लेस बिल्कुल हो गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लग रहा है, एकदम बढ़िया लग रहा है, सच में ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इसको ये ऑफ रोड के लिए तैयार है अब मेरी बाइक। तब इसको भगा के ले जाएंगे यहाँ से और देखते हैं कहीं पंचर ना हो ये ऑफ रोडिंग में। और ट्रिप जो है बहुत ही लंबा रहेगा हमारा, कुछ 2000 किलोमीटर तो चलेंगे हम एक हफ्ते में। तो दोस्तों बने रहिए, ब्लॉग तो हमारा जो लेटेस्ट है वो आएगा इसी पे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे चैनल के साथ। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। थैंक यू।